मियाँ, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? नाजरीन मैं हाँ मोहम्मद इमरान पसंद है पे इमरान से है कि नाजरीन अज का ब्लॉग अल्लाह के करम और फजल के नाल करने स्टार्ट। नाजरीन अज जड़ा ना गर्मी फास्ट यानी पहली बारिश थी पे और रोज़े भी आने वाले शायद हो सकते है कि कुछ गर्मियाँ वगैरह हैं पे ते रोज़े रमज़ान शरीफ आने वाला है तो उनकी वजह तो ना अल्लाह ताला की रहमत बरसाई गई है। वह हर मौसम को इनका फ़ायदा भी है नुकसान भी है। फ़ायदा ये है कि मौसम बिल्कुल वीआईपी बढ़ वैसी। दूजा नुकसान है कि फसलां गंदम वगैरह ये इन चीज़ा खराब थी होंगे नुकसान होंगे। तो नाज़रीन अल्लाह की रहमत है ये भी कई चीज़ें मैं आया खड़ा उत्ते क्योंकि अंदर जड़ा ना मार्केट है बंद तो उतों क्या नहीं नज़र आती। मैं तो अपनी कहना कि नाज़रीन ये साइड दरवाज़ा तल मार्केट मेरे दुकान नज़र आती पी सी ये साइड उत्ते इसा ही टाइम जड़ा ना चुबारे की छत पर खड़े हैं तो ये कोठी वगैरह है पे इतना जड़ा ना कारीगर जो है पहले एक तो वीडियो दिखाया उसमें ये फैंसी ज्वेलर के नाम की हूँ कमरे के अंदर अस खड़े हैं तो ये बाहरों का इंजॉय है। ये मतलब मार्केट की छत है पे जिते मतलब लोहे वगैरह दिन छत तो वाजे जड़ा ना बारिश दिखावन कितने मैं कि अपने नाज़रीन शेयर करे था ताकि वो इंजॉय कर गए सन। तो नाज़रीन जरा मेरे चैनल पर नवे हैं सब्सक्राइब लाइक कमेंट तो बैल आइकॉन को प्रेस लाजमी करे सो ताकि मेरी वीडियो सब तो पहले सारे के आए। नाज़रीन हो तो इंजॉय करो कि बाहर मौसम पर बारिश क्यों है सही। नाज़रीन चेक करो
बारिश पौंदी पई नाज़रीन होनी स्टार्ट है ये वाली जी है ना अस चेक ये करना है कि ये तले दुकान है पई और तो देख रहे हैं खान भाई जरा ना काम करेंगे असा ये चेक करना है कि उत्ते छत ते पानी प्रणाले दे विच सही है पिया क्योंकि अक्सर उत्ते जरा कचरा वगैरह जो काम करना ये दिखो ना जितना पैप वगैरह ये बट सकते हैं ये चीज़ जी अगर प्रणाले के अगू आने तो पानी उत्थे नहीं आना क्योंकि पानी हम देख सकते हो प्रणाले को ना कतरा आने पे तो ये पता नहीं वो पैप आया पे उनके उत्ते नाज़रीन देखो ना ये अगू पैप आया पे होने की वजह से ना पानी चेक ये करना है ये देखो ना ये वाला ये चेक करना है कि भाई वो पानी बंद तो कैंस हो गया तो ये भी देख सकते हो नाज़रीन कि मस्जिद भी है निज़ाम बड़े अच्छे बारिश के हर चीज़ जो निखर के आती है तुसा करना क्या उसैर भाई उमैर भाई थोड़ा क्या आखना है इनके बारे मौसम इंजॉय करो अच्छा बिया इनके बारे इनका फायदा क्या होता है बिया क्या मतलब इनका फायदा है कि भी जड़ा ना शहर के दिन लड़के लोग इंजॉय करें अच्छा इसके अलावा नुकसान है कि भी जड़ा ना फसल का बहुत बड़ा नुकसान है बिल्कुल अल्लाह पाक करम करे लेकिन अल्लाह ताला जड़ा ना वो नाज़रीन जो भी करेंदे अच्छे के लिए करेंदे क्योंकि सादे को ज़्यादा वो मालिक की ज़ात है जिनको फ़ायदे नुकसान का बिल्कुल पता है वो अल्लाह ताला जड़ा ना वो कादर करीम है क्योंकि सब तो ज़्यादा पता होती तो ये देखो हूँ बुलबुले जड़े बनन शुरू थी कि हूँ क्योंकि हूँ ये नाज़रीन देख सकते हैं कि पानी खड़ा जो है ना शहर के ऊपर मतलब बुलबुला जिमें आता ना बर्तन जो कहते हैं बुलबुला भी बन गया ये पानी हल्का का शहर के ऊपर खड़ा निकला गया मार्केट और बात प्यारा प्यारा मस्जिद मना देखो हम जले बात की वैसी बहुत ही प्यारा नज़र आती है माशाल्लाह ये आल टू आल मार्केट की छत जी दिखा ना रहने ये हाथ पे जरा ना पानी मतलब नज़र शर्ट ना आना जाओ लेकिन इतना नज़र आने दे कि बारिश नहीं गिरेगा देखते बुलबुले वगैरह बनते थे नाज़रीन हिंट है मैं कह चलो वो पता कर रहा हूँ लेकिन ये हटाया क्यों वैसे उत्ते जाना पड़ता देख ना वो मुश्ताक नहीं करूँ पौड़ी करूँ उत्ते चाड़ते वल पैंट और हटाना पड़ता ठीक चलो नाज़रीन कोशिश करें ना इंशाल्लाह वो नाल वाले दी छत है क्योंकि इधर रास्ता है क्या ना क्योंकि अगर मतलब इतों हटाऊँ इसे तो बिजली दी तारा हैं इन 11,000 वोल्ट करंट आना पे वो ना हो कि डेथ थी वने अल्लाह ना करे लेकिन कोशिश करें ना नाल वाले हम शायद चुबारे तो टापते थे वो परनाला खोलने की कोशिश करें ना खतरनाक पौड़ी है भाई बंद की दरवाज़ा नाज़रीन ये तुस आखो भी लाइट क्यों चली गई ये पौड़ी है ना अंधारा थी वेंदे क्यों ही तले इंटरफेस इंशाल्लाह लाइट आवे सी ये नाज़रीन ज्वेलरी शॉप है भाई ये अंदरों दोबारा बता दी बड़ा है वीडियो हाँ सर भाई बारिश में कमाल है देखो मार्केट के अंदर जो ना बारिश जाएगी दुकान में खान भाई बनाने दुकान मार्केट आए आईफोन देवो अच्छा सर भाई तुम दसो कि बारिश के बारे कुछ आखना चाहते हो माशाल्लाह बारिश तो बहुत अच्छी थी लेकिन अगर ज़्यादा ही थी कि बारिश तो बस मार्केट हालात कैसी वैसे
हाली फ़िलहाल नाज़रीन ठीक वैसे भी बारिश मौसम अच्छा बंदा पे हाली फिलहाल तो नाज़रीन अद्धी मार्केट हाली कहनी है क्योंकि बंद है बारिश की वजह तो रात भी पौंदी रह गई तो हुण भी हुण कुछ ज़्यादा थी नहीं पे जिथे नाज़रीन है परनाला चलन कुर्सी के नाज़रीन परनाला हुणे नाल मार्केट फुल थी वैसी मेरे हालात टप्पू कितने यार नाज़रीन हैं ये लहा गिनूं ताकि चादर जरा ना लहा गिनूं ताकि आदमी को लहा कर रख जैसे ताकि जरा ना बाहरों शेड भी है पे लेकिन मसला ना बड़े बाद नहीं संगे मैं तो लहा कर रख गिनूं तो खैर भी मोबाइल ना लगे पे क्या करूं ये है क्या ना फिर भी क्या कराना पे बस ये वीडियो बने पैसा भी अच्छा क्या करूं ये केड़ा फोन है ये Vivo Y51 भाई 51 अच्छा वो बेटे मेरे सामने नाज़रीन ये बल्कि ये तो सेफ खड़ी है फिर आखना नाज़रीन ये दुकान वगैरह है कि देख सकते हो तो फिलहाल बारिश की वजह से बिल्कुल सुनसान है कुर्सी स्टार्टअप वगैरह कर बारिश खान भी देखे परेशान कर बेटन भी देखो बारिश भी आ गई है हाली पानी एक मिनट के अंदर वो बांसी रक्षा भी वकास भाई इंशाल्लाह इंशाल्लाह नाज़रीन हुणे पानी नाज़रीन से जमा थी वैसी तो ये जरा ना फुल भरी जाती हम सारे मतलब ही टाइम कोई क्या नहीं बाजार बारिश पौंदी पे ना तो हुण अज का जरा ना नाज़रीन फुल ही खून माहौल रहा वैसे क्योंकि जिले बारिश हटती कहना तो गाहक आती कहना पूरी मार्केट में बैठा रहे हूँ तू मतलब बंदा बाहर भी नहीं बन सकता क्योंकि बारिश है सिर्फ इतना ही बैठे जरा अंदर है तो वो अंदर बैठा रहती जरा बाहर है तो बाहर बैठा रहती क्योंकि इतनी सहूलत क्या नहीं इन्हें अंदर भी देख सकते हो कि शेड है लेकिन इतना पानी जरा ना अंदर के इंशाल्लाह ताकि नाल नाल सारे चैनल पे नाल नाल कोई वीडियो को स्किप नहीं कराया बहुत जय थी मना रही माशाल्लाह तो मेरे चैनल से जरा नवे आ लाइक सब्सक्राइब ते कमेंट ते बेल आइकन को भी प्रेस कर दियो ताकि मेरी वीडियो सब तो पहले थोड़े को आए। नाजरीन आप देख सकते हैं कि जो ना पानी इतना ज़्यादा जमा हो गया है कि मार्केट के अंदर जो दुकानें बड़ी हैं जो यानी ज़्यादा नीचे हैं उनमें पानी दाखिल होना शुरू हो गया है। हम आपको बताते हैं तो दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला जो है बारिश रोक रहे नुकसान होने से रोक रहे। तो ये ज़रा यानी पानी बारिश है आप देख सकते हैं मैं
मार्केट के जो है ना बाज़ार का पानी दिखाता हूँ तो कितना जमा हो गया। नाज़रीन आप देख सकते हैं कि कितना पानी जमा हो गया। तो आप मोटरसाइकिल गुजर आया तो आप देख सकते हैं कि ये जो है पानी